मैं उन भाइयों के लिए बताऊंगा आज मैं उन भाइयों के लिए बताऊंगा जिनके सर्दी खांसी जुकाम बना हुआ है। और आजकल भाइयों खांसी हो रही है, लोगों को 20-20 25 दिन हो गए, खांसी जा नहीं रही है और बुखार भी बना रहता है। उसको ठीक करने के लिए रामबाण औषधि बता रहा हूँ, इसे करेंगे तो इससे आपकी सर्दी खांसी बुखार पूरा ठीक हो जाएगा। ये देख लीजिए, लवंग तुलसी है, ये लवंग तुलसी से तोड़ेंगे तो लौंग की खुशबू आएगी। आपको क्या करना है, 2 चम्मच रस इसका निकालना है, 1 चम्मच अदरक का रस निकालना है, 1 चम्मच शहद लेना है। इनको थोड़ा गर्म करके नहीं है, सुबह खाली पेट चाट लें भाइयों, ऐसे ही दोपहर में चाट लें, ऐसे ही शाम को चाट लें। आप 3 से 5 दिन करेंगे, 5 दिन के अंदर आपकी सर्दी खांसी जुकाम पूरी तरह ठीक हो जाएगा। ये रामबाण औषधि है, ये देख लीजिए भाइयों। मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद।